ये हमने डायफ्राम यहाँ होल्ड कर दिया, ठीक। अभी हमने क्या किया, दिस एंड दिस, सी माय मूवमेंट विल बी विद दैट, ओके, ये वाला। अब आप क्या करें, यहाँ होल्ड कीजिए, हाँ, अभी लॉक कीजिए पीछे, लेट्स दोनों हाथ, दोनों पैर इन दिस, आवर पोजीशन विल बी दिस वी विल डू दिस मूवमेंट, learn. She also needed this. Diaphragm release चाहिए. This I need to do to Saurabh ना. Yes, मेरे को करना है. और आपको इनके लिए करना. Breathe in. Breathe out. Breathe out. One more time. Turn this side. Fold. Yeah, it will be better. I need one more ischial tuberosity thrust. Great. Face that side. Breathe in. ये जो हम जहाँ से सेट होती है ना, ये वाली बोन हमारी नीचे शिफ्ट हो जाती है थोड़ी. सांस लेंगे, छोड़ेंगे, रिलैक्स. यस. अब बैठिए. एक वॉक करके